Hey guys, this is Amiya and welcome back to a new video with a new topic. So आज का टॉपिक है डिफरेंस बिटवीन पेट्रोल एंड डीजल इंजन। आज का इस वीडियो में हम लोग 10 इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि एक पेट्रोल एंड डीजल इंजन का बीच में हम लोग को देखने को मिलता है। और अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो जरूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं हमेशा आप लोगों के लिए ऐसे नॉलेजेबल वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चलिए आज का इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, पेट्रोल इंजन और एक डीजल इंजन का बीच में एक बहुत ही कॉमन और एक बेसिक सा डिफरेंस है जो हम सभी लोगों को पता है। वो है कि पेट्रोल इंजन पेट्रोल पे चलता है और डीजल इंजन डीजल पे चलता है। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं 10 इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस क्या क्या होता है एक पेट्रोल और एक डीजल इंजन में। फर्स्ट पॉइंट है, पेट्रोल इंजन काम करता है ऑटो साइकिल पे एंड डीजल इंजन काम करता है डीजल साइकिल पे। नेक्स्ट पॉइंट है कि पेट्रोल इंजन में एक कार्बोरेटर रहता है और उस कार्बोरेटर में एयर और फ्यूल का मिक्सचर होता है और वो एयर और फ्यूल का मिक्सचर जो है कंबशन चेंबर में जाता है। मगर डीजल इंजन में कोई भी कार्बोरेटर नहीं रहता है और एयर और फ्यूल का मिक्सचर भी नहीं होता है। डीजल इंजन में कंबशन चेंबर में ओनली फ्रेश एयर ही जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि पेट्रोल इंजन में कंप्रेशन रेशियो बहुत ही लो होता है और डीजल इंजन में कंप्रेशन रेशियो बहुत ही हाई होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि पेट्रोल इंजन में पावर प्रोडक्शन भी बहुत कम होता है एज कम्पेयर टू डीजल इंजन, और डीजल इंजन में पावर प्रोडक्शन बहुत ही ज्यादा होता है एज कम्पेयर टू पेट्रोल इंजन। नेक्स्ट पॉइंट है कि पेट्रोल इंजन में एक स्पार्क प्लग रहता है और वो स्पार्क प्लग फ्यूल को इग्नाइट करने में हेल्प करता है, मगर डीजल इंजन में कोई भी स्पार्क प्लग नहीं रहता है। डीजल इंजन में एक फ्यूल इंजेक्टर रहता है और डीजल इंजन में डीजल को इग्नाइट करने के लिए कंप्रेस्ड एयर जो है हेल्प करता है। नेक्स्ट है कि पेट्रोल इंजन में हाई वोलाटाइल फ्यूल का यूज किया जाता है, यानी कि पेट्रोल जो है वो एक हाई वोलाटाइल फ्यूल है और डीजल इंजन में लो वोलाटाइल फ्यूल का यूज किया जाता है, यानी कि डीजल जो है वो एक लो वोलाटाइल फ्यूल है। नेक्स्ट है, पेट्रोल इंजन लाइट व्हीकल्स में यूज किया जाता है लाइक कार्स, स्कूटर्स, बाइक एक्सेट्रा, और डीजल इंजन हेवी व्हीकल्स में यूज किया जाता है लाइक बस, ट्रक्स एंड लोकोमोटिव्स एक्सेट्रा, और अभी कार्स में भी आपको डीजल इंजन देखने को मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि पेट्रोल इंजन में फ्यूल कंजम्पशन बहुत ही हाई होता है, बट द अदर हैंड डीजल इंजन में फ्यूल कंजम्पशन बहुत ही लो होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि पेट्रोल इंजन का इनिशियल कॉस्ट एंड मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत ही कम होता है, बट द अदर साइड डीजल इंजन का मेंटेनेंस कॉस्ट और इनिशियल कॉस्ट बहुत ही ज्यादा होता है एज कम्पेयर टू पेट्रोल इंजन। और नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट है कि पेट्रोल इंजन लाइट वेट होता है एज कम्पेयर टू डीजल इंजन एंड डीजल इंजन थोड़ा हेवी वेट होता है एज कम्पेयर टू पेट्रोल इंजन। ये था 10 इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस बिटवीन पेट्रोल एंड डीजल इंजन। आज के लिए इतना ही गाइस। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया टॉपिक का साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।